औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि भाई सब खैर खैरियत से होंगे। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको ऐसी खैर खैरियत से रखे, हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। तो भाई आज मेरे पास टोयोटा हाइलुक्स है 2011 मॉडल। इसमें ये प्रॉब्लम है, गाड़ी क्रैंक करती है मगर स्टार्ट नहीं होती। तो मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये क्रैंक स्टार्ट करते हैं, क्रैंक करते हैं मगर स्टार्ट नहीं होती। तो मैं स्कैनर लगाता हूँ, स्कैनर लगा के से डायग्नोस करते हैं, फिर चेक करते हैं। हाइलुक्स स्कैनर मैंने पहले कनेक्ट किया हुआ था। डेट फॉल्ट कोड नो DTC है, तो आप देख सकते हैं नो DTC है। तो हम इसका लाइव डाटा ओपन करते हैं, री डाटा स्ट्रीम। तो लाइव डाटा मैंने ओपन किया, इसकी ये रीडिंग चेक करनी है। इंजन स्पीड शो होती है, चलती है या नहीं। तो आप देख सकते हैं इसका क्रैंक सेंसर जो है, इंजन स्पीड किसी वक्त आती है, किस दफ़े नहीं शो होती। इसकी रीडिंग नहीं आ रही। तो बाहर की तरफ आ गई, ये क्रैंक सेंसर है इसका कंप्रेसर के पीछे था, हर चीज़ खोलनी पड़ती है, कंप्रेसर वगैरह। क्रैंक सेंसर मैंने चेंज किया था, लेकिन उसके बावजूद भी सेम ही मसला था। तो एक दफ़ा मैं फॉल्ट को ट्रेस करता हूँ, फिर मैं भाइयों से शेयर करता हूँ। राइडिंग वगैरह मैं इसकी चेक करता हूँ, फिर मैं आपसे शेयर करता हूँ। मारो, लगाओ सेल्फ। तो आप देख सकते हैं कोयलों में करंट भी नहीं आ रहा। लगाओ सेल्फ। बस कोयलों में करंट भी नहीं आ रहा। जो फॉल्ट था अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने ट्रेस कर दिया। पहले इसका क्रैंक सेंसर चेंज किया था, लेकिन उसके साथ मसला हल नहीं हुआ। इसकी वायरिंग चेक किया, वायरिंग ठीक है। तो हम चलते हैं कंप्यूटर की तरफ। तो मैंने इसका कंप्यूटर ओपन किया, ये इसका कंप्यूटर है, ये पार्ट नंबर है 0K090। ये इसका कंप्यूटर है। एक दफ़ा मैं इसे ओपन करता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि एक मिनट लाइट ऑन कर। ये आप देख सकते हैं यहाँ से बर्न हुआ है, ये देखें यहाँ से कंप्यूटर इसका जला हुआ है, जिसकी वजह से हमारे कोयलों में करंट भी नहीं था आ रहा। तो मैं इसे खोलता हूँ, इसे रिपेयर करते हैं। रिपेयर करके फिर मैं भाइयों से शेयर करता हूँ, फिर मैं आपको चेक करवाता हूँ। तो कंप्यूटर मैंने बाहर निकाल लिए, ये देखें, ये देख सकते हैं यहाँ से कंप्यूटर इसका जला हुआ है। एक दफ़ा मैं इसे रिपेयर करता हूँ, फिर गाड़ी में लगा कर चेक करते हैं। तो इंशाल्लाह फॉल्ट हमारे कंप्यूटर का ही है। लगाएंगे इसे रिपेयर करके, तो इंशाल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। दबा दो।
ये अलहमदिल्ला मैंने लगा दिया। ये एक प्रिंट था, एक दफ़ा हम फिट करते हैं गाड़ी में, फिक्स करते हैं, फिर चेक करते हैं। तो कंप्यूटर मैंने फिक्स कर दिया इसका, इससे एक फिश बाकी है, लगा के फिर सेल्फ लगा कर चेक करते हैं। लग गए सारे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट है। एक दफ़ा बंद करते हैं, इग्निशन ऑन किया, आपको आवाज़ आ रही होगी। तो लाइव रेट अभी अपनी जब देखें 0 इंजन स्पीड, इग्निशन ऑन किया, 0 है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी देखें अब इंजन रीडिंग भी आ रही है आरपीएम। जब बाहर चलते हैं करंट चेक करवाता हूँ, ये ज़रूरत तो नहीं है वैसे, गाड़ी हमारी अब अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट है। गाड़ी बंद करो, लगाओ सेल्फ, लगाओ सेल्फ। अल्हम्दुलिल्लाह जो फॉल्ट था वो कंप्यूटर में था, इसी ऐप में। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी अब स्टार्ट है। तो वीडियो अच्छी लगी हो भाइयों, शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। ओके, अल्लाह हाफिज़। और अपने दोस्तों से भी शेयर कर दिया करें। अस्सलामु अलैकुम, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।